बाज़ लोगों को सुबह के वक्त छींकें आती हैं। इसकी वजह एलर्जी हो सकती है, गर्द और गुबार का माहौल हो सकता है। लिहाजा इस सिलसिले में हम सबको एहतियात करनी चाहिए, मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। और अगर मज़ीद आप मालूमात हासिल करना चाहते हैं मेडिसिन्स के साथ, तो इस सिलसिले में मेरी एक वीडियो पहले ही पब्लिश हो चुकी है, उसमें सारी तफसीलात बता दी गई हैं। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और पूरी मालूमात हासिल करें।